दोस्तों, दुनिया का हर छोटा से लेकर बड़ा आविष्कार हमारे जॉब को रिप्लेस कर रहा है और ऐसा ही हुआ 1847 ईस्वी में अलार्म क्लॉक आने के बाद। लेकिन आपके मन में सवाल होगा कि भला एक अलार्म किसी का जॉब कैसे छीन सकता है। दरअसल 1847 ईस्वी से पहले ब्रिटेन में लोगों को उठाना भी एक नौकरी हुआ करता था, जिन्हें क्नॉकर्स अब कहा जाता था। और क्नॉकर्स अब अपने कस्टमर के घर जाकर बांस के डंडे से खिड़की को बजाते थे ताकि लोग सही समय पर उठ सके। लेकिन 1847 के बाद लोगों ने धीरे धीरे अलार्म क्लॉक को अपने घरों में लगाना शुरू कर दिया, जिससे क्नॉकर्स अब को काम मिलना ही बंद हो गया और उन्हें इस काम को छोड़ना पड़ा। और आजकल जितनी तेजी से मशीनों का आविष्कार हो रहा है, हो सकता है आने वाले कुछ सालों में हमारे पास जॉब ही ना बचे। यदि आप भी इस बात से सहमत है तो वीडियो को लाइक जरूर से कर दें।